जी अस्सलाम वालेकुम सारे भाई ठीक ठाक ने भाईजान है मेरा कबूतर ना थले लग्या होया कलदुंबा ठीक है तो जिस किसी मेरे भरा ने वेखना हो आके वेख सकता मैं राणा हसन की छत है यह कबूतर थले आया होया कलदुंबा मेरा यह बह रहा है माशाअल्लाह। यह बह चला माशाअल्लाह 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 जी माशाअल्लाह बाबा शेर माशाअल्लाह और डोली दे बैग है उस्ताद जी कबूतर मेरा।